क्या दिख रहा है? हम लोग सोचा बारिश नहीं आएगा, बट इतना जोर से बारिश हो रहा है। ओहो, ये बड़ा था भाई भाई। बैक टू बैक लाला का फेवरेट मच्छी मिल रहा है। 20 के आराम से रहेगा। ये देखो, ये बड़ा वाला है। ये भाई, ये क्या भाई? सब लोग मुझे कमेंट डाल रहा है इसमें। मैं अदरक को लहसुन बोलता हूँ, लहसुन को अदरक बोलता हूँ। लॉक करना है। 1 घंटा 2 घंटे घूमेंगे तो इतना टेस्ट आएगा, एक स्मोकी फ्लेवर आएगा।